तो फ्रेंड आज दिखाने वाले बटर चिकन कैसे बनाते हैं हमारे रेस्टोरेंट में। तो इसके लिए बटर डाल दिया है, घी डाल दिया है और देगी मिर्च और कस्तूरी मेथी ऐड कर दिया है और केचप ऐड कर दिया है। उसके बाद इसमें मखनी ग्रेवी डाल दिया है और उसे भुना जा रहा है, तो देख सकते हैं। और इसमें सॉल्ट ऐड करेंगे, लाल मिर्च ऐड करेंगे, शुगर ऐड करेंगे और इसमें हनी ऐड करेंगे और इलायची पाउडर ऐड करेंगे गाइस, और मिक्स करेंगे। तो देख सकते हैं मिलाया जा रहा है, अच्छे तरीके से पकाया जा रहा है और क्रीम ऐड कर दिया है, बटर ऐड कर दिया है और ये टिक्का ऐड कर दिया, चिकन टिक्का। तो देख सकते हैं और फिर से एक बार क्रीम का बरसात हो गया है गाइस और रेडी हो चुका है गाइस। तो देख सकते हैं बटर चिकन हमारा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक फॉलो